पापा, लेट्स प्ले अ गेम। ये कौन सा कॉमेडी कर रहा है? जब मैं 5 साल का था तो मेरे सारे दोस्त क्रिकेट खेलने जा रहे थे, मैं भी जाना चाहता था, पर आपने ये मुझे कौन मना सा कर कॉमेडी दिया। कर रहा है? उसी सीन को रिप्ले करना है। आपको कुछ नहीं करना है पापा, आपको सिर्फ पापा पापा कहना, मैं आपकी ये तो एक्टिंग करूंगा। गब्बर का सिर्फ सीन ऐसे लिया करना है। पापा, मेरे पास एक ही मौका है। ये क्या करेगा? अच्छा, समझ गया एनिमल मूवी का। ये रणबीर पापा, मैं कपूर का क्रिकेट जो खेलने जाऊं? ऐसे कर रहा था एक्टिंग, वही वाला होगा। पापा, हाँ अमित भाई, ऐसे ही होगा शायद पापा। कुछ। हाँ हाँ देखो वही है, सेम वही। हाँ हम बोले ना, अमित भाई वही कर रहा होगा, कुछ तो कॉमेडी कर रहा होगा।